बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट भयंकर होउछि लघुचाप प्रभाव आहुरी 4 दिन प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना प्रबल अति प्रबल बर्षिब 8 जिला को ऑरेंज 17 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मुझे आप देखुंट आज ताजा खबर तेज नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करने सहित अलग सांग साथी मानक जदि पारुछंती शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे दक्षिण उपकूल ओडिशा एवं पड़ोसी अंचल रे रहितवा लघुचाप क्षेत्र वर्तमान उत्तर रे अवस्थित रहिछे एवं यह जड़ित थिबा सामुद्रिक घूर्णिबलय सहित ओडिशा एवं पड़ोसी अंचल रे समुद्र पतन ठारू 7.6 किलोमीटर उच्चतार दक्षिण पश्चिम आड़ को गति करुछे। तेबे अन्य पक्षरे मौसुमी ट्रफ लाइन बर्तमान उत्तर ओडिशा पड़ोसी अंचल रे लो प्रेशर एरिया रे केंद्र देई गति करुछे एवं दक्षिण पूर्व दिग को पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर को समुद्र पतन ठारू 1.5 किलोमीटर उच्चतार विस्तारित हो रही यार प्रभाव में आगामी एक सप्ताह पर्यंत समग्र राज्य में प्रबल वर्षा जारी रहिबो। तेबे एही परिप्रेक्षी में आगामी 24 घंटा मध्य समग्र राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रही बोली कहिछि पानीपाग विभाग। तेबे राज्यर 8टी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबाकु थिबा बेले 17टी जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही बोली कहिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। एथिसह वज्रपात विपद रही पदा को न जावाई पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछे। तेबे आगामी 24 घंटा मध्य अर्थात आसंता काली मध्याह्न सुधा राज्यर कटक ढेंकानाल जाजपुर केन्दुझर मयूरभंज बरगढ़ संबलपुर और नुआपड़ा जिलार विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही है। दृष्टि रखी यही 8टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे एही समय मध्य बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर खोर्धा पुरी अनुगुल देवगढ़ बौद्ध सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बलांगीर सोनपुर कलाहांडी नवरंगपुर कोरापुट और मालकानगिरी जिलार विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही आज अपराह्न एक सतर्क सूचना जारी करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे यहाको दृष्टि रखी भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु एही जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। सेहिपरि एही समय मध्य ओडिशार अन्य जिलागुड़िकर अधिकांश स्थान में हल्कारु मध्यम धरणर वर्षा किंबा वज्रपात होबार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। सेपटे कटक भुवनेश्वर में अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना हाई अलर्ट जारी।